ये देख रहे हैं माँ बोधी एक्सरसाइज है। जनरल में कितना ज़्यादा भीड़ है भाई साहब। पूरा ये जनरल ठूसा में ठूस भरा हुआ, ना कोई त्यौहार है ना कुछ, पूरा ये जनरल की स्थिति है। ये देख रहे हैं यार, दिवाली होली में एक होता है, ऐसे ही कितना भीड़ भरा है, पूरा ट्रेन भरा हुआ।